मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल गेट डायरी। सो टुडे आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन फाइव वेरिएबल के मैप हाउ टू सॉल्व। होप यू नो द कॉन्सेप्ट ऑफ थ्री एंड फोर वेरिएबल के मैप हाउ टू सॉल्व द न्यूमेरिकल। और इफ यू डोंट नो, इफ यू वांट दैट आई शुड मेक द वीडियो ऑन दैट टॉपिक ऑल्सो, प्लीज यू कैन राइट ऑन द कमेंट बॉक्स। सो for solving the five variable k-map, actually it is very easy. You have to draw two four variable like design. As you make in four variable, 2, 3, okay. Four variable means A, B, C, D, okay. But for five variable, for example, if the y is function of a, b, c, d and e, okay, there are five variable and some function is given to you, okay. So there are five variable and LSP, and this is MSP, okay. So one more same box we have to make of box of 16 cell similar to the four variable k map. Okay, so numbering is also same, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, okay, then 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Five variable means total how many cells will be there? 2 to the power 5. So 32 means 0 to 31. So 16 cells here, and this is basically, these variables are B C D E. So this box is for A bar and this is for A, okay. So this is B bar C bar B bar C B C and B C bar. This is for D bar, E bar, D bar, E,
and DE, DE bar. Okay, this is also same. B bar, C bar, B bar, C, B, C, and B, C bar. Same here, D bar, E bar, D bar, E, D, E, and D, E bar. Okay, why we interchange these cell? Because of only we need one literal change. We will see in tabulation method what is the meaning of one literal change. After five variable K-map, I will explain the tabulation method or Klusky method. Okay, that is important method. Actually, we move towards the tabulation method when the variables are more. Okay, more than five variable, then you have to move towards the tabulation method. Up to five variable, you can use K-map. Okay, but if the variables are more, you need tabulation method. So if any function is given to you, then how will you minimize the that function, this y function or boolean function, with the help of five variable K-map? Function is given to you something sigma m 1, 2, 3, 0 also 0, 13, 14, 15, something 9, 10, 9, 10, 11, okay, 16, 17, 19, 18, okay, this the function is given to you, 29, 31, and you have to minimize this boolean function. 16 is there, okay, 20 and 28, 24. Okay, now fill these mean terms in the K-map. Try to fill. Here it is 1. Here 1, 1. Here also. Okay. I am using the SOP form, sum of product, to minimize the this given boolean function. Okay. I am using SOP form. Here also 1, 1, 1, 1, fill all the ones. ये जहां भी आपको नंबर दिए वहां पे आप क्या करते हो, सोप फॉर्म में क्या करते हैं आप, 1 फिल करते हैं. ओके, देन यू मिनिमाइज द बूलियन फंक्शन बाय मेकिंग द पेयर क्वाड और ओक्टा. फर्स्ट यू हैव टू सी whether you are able to make any octa. सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको देखना है दोनों में कॉमन कुछ बन रहा है आपका. कॉमन कॉमन है आपका ये वाला, ये है यहाँ पर आपका एक क्वाड, दिस वन एंड वन क्वाड इज दिस वन. ओके, एक बन रहा है आपका ये एंड अनदर, ये दोनों में आपका कॉमन है. अगर कोई भी आपका क्वाड या पेयर अगर दोनों में आपका कॉमन है तो उसमें आप ए वाले टर्म्स को नहीं लिखेंगे, दोनों में कॉमन है. ठीक है, तो उसका आप एक्सप्रेशन कैसे लिखेंगे, वाई इक्वल टू जो ऊपर कॉमन वाले के लिए कैसे लिखेंगे,
ये ऊपर किस में आ रहा है, ये आ रहा है बी बार सी बार में, ठीक है। तो इस वाले का आपने लिख दिया कॉमन के लिए बी बार सी बार प्लस, ये वाला आपका खत्म हो चुका। नाउ यू हैव टू राइट फॉर अनदर वन। ये वाला आपका जो, ये जो कॉमन था आपका ये और ये वाला, इसका आपने लिख दिया एक्सप्रेशन बी बार सी बार, क्योंकि ये आपका इसमें आ रहा है बी बार सी बार, ठीक है। ये आपका ओवर हो चुका। अभी नेक्स्ट आप देखो, आपका यहाँ पे एक और क्वाड बन रहा है, दिस वन। यू हैव टू कवर ऑल द वंस, ठीक है। एक आपका क्वाड ये बना यहाँ पर, ओके। इसमें इधर आपका नहीं है, कॉमन नहीं है, तो जैसे ही आप इसके लिए एक्सप्रेशन लिखेंगे तो इसमें आपको इंक्लूड करना है ए बार, क्योंकि किस वाले बॉक्स में आ रहा है आपका, ए बार में आ रहा है। तो यहाँ पे लिखो आप ए बार, और इसको क्या लिखेंगे आप, डी ई बार, डी ई बार, क्योंकि किस में आ रहा है, इस वाले कॉलम में आ रहा है आपका डी ई बार। तो इसके लिए हो गया ए बार डी ई बार। सिमिलरली नाउ यू हैव टू राइट द एक्सप्रेशन फॉर दिस क्वाड, क्योंकि आपका ये क्वाड एक और बन रहा है इधर, दिस वन, ये क्वाड बन रहा है आपका, ठीक है। इसके लिए क्या लिखेंगे आप, डी बार ई बार, इसके लिए लिखेंगे आप ए डी बार एंड ई बार, क्योंकि किस में आ रहा है आपका, ए वाले बॉक्स में आ रहा है, ठीक है। नाउ एनीथिंग इज रिमेनिंग, यहाँ पे भी आपका वन है ना 15 पे, हियर आल्सो वन। हाँ, नाउ सी दिस पेयर, दिस वन 29 31 एंड 13 15, ये जो आपका पेयर है, ये दिस पेयर इज कॉमन इन बोथ द दिस बॉक्सिस ए बार एंड ए, दिस पेयर इज कॉमन। सो कॉमन के लिए आप क्या लिखेंगे, ए को, ए वाली टर्म आपकी नहीं आएगी, जो दोनों में कॉमन है आपका, ये और ये दोनों में आपका कॉमन है, तो ए वाली टर्म नहीं लिखेंगे आप। इसमें क्या लिखेंगे, बी सी, एक तो आ जाएगा आपका बी सी, और ऊपर ही यहाँ से जो भी कॉमन है, ओके। कॉमन क्या है आपका, ई, बी सी ई, तो ये बन गया आपका बी सी ई। नेक्स्ट, एनी वन इज रिमेनिंग, हाँ ये आपका एक वन बचा हुआ, तो ये वन आपका क्या करेगा, इसके साथ बन जाएगा आपका पेयर, ये बन गया यहाँ पे पेयर। तो इस पेयर को क्या लिखेंगे, ये कि पेयर किस में आया, ए बार वाले में, तो ए बार, क्योंकि कॉमन नहीं है, ए बार, और यहाँ पे कॉमन क्या है आपका, बी, और ऊपर किस में आ रहा है, डी बार ई, ओके, दिस इज डी बार ई, ओके। तो फाइनली आप लिख सकते हो फाइनल एक्सप्रेशन, ए बार डी ई बार प्लस ए डी बार ई बार, ये हो गया आपका, प्लस बी सी ई जो कॉमन पेयर के लिए है, प्लस और कुछ बचा, बी बार सी बार हो गया, इसके लिए हो गया, क्वाड के लिए हो गया ए बार डी, ए डी बार ई बार प्लस बी सी कॉमन पेयर के लिए हो गया, सिंगल वन आपका बचा हुआ है, इसके लिए आप लिखेंगे ए बार बी एंड डी बार ई, ओके। टोटल कितने बने आपके, 1 2 3 4 5, तो यहाँ पे एक आपका कॉमन, 1 2 3 4 5, ओके। सो ये था आपका 5 वेरिएबल के मैप के लिए, ठीक है। होप आपको ये समझ आया होगा। नेक्स्ट मेथड आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन, नेक्स्ट इज टैबुलेशन मेथड, टैबुलेशन, और दिस इज ओवर।
Okay, easy a five variable. Once you know how to use, you can easily use a five variable kmap to minimize your given Boolean function. And this is basically tabulation method. Tabulation method, or this is called class key method. Okay, there are few steps are there which you have to follow to solve the given numerical. Okay, so step number one, concern the circuit in the form of SOAP form. Okay, so form में आप मीन टर्म क्या लेते हो, वन लेते हो, सम ऑफ प्रोडक्ट. स्टेप नंबर टू, आपको क्या करने, इनको ग्रुपिंग बनानी है. स्टेप नंबर टू, फॉर्म द डिफरेंट, फॉर्म द डिफरेंट ग्रुप डिफरेंट ग्रुप depending on the number of ones, depending on the number of, samajh lenge abhi iska kya matlab hai, number of ones in the mean term, in the jo aapko mean term di hui hai usme kitne number of ones hai, uske according aap kya karenge, ग्रुपिंग करेंगे. ओके, सो इसके बाद आप क्या करेंगे, वन मोर स्टेप, यू विल चेक द हाँ कंपेयर करके आप देखेंगे, कंपेयर द सक्सेसिव ग्रुप फॉर वन लिटरल चेंज. फॉर वन लिटरल चेंज एंड फॉर्म द न्यू ग्रुप. अभी आपको ऐसे समझ नहीं आएगा, बट व्हेन यू विल अप्लाई ऑल दिस स्टेप्स यू विल गेट द कॉन्सेप्ट. ओके, फॉर्म द न्यू ग्रुप. ठीक है, स्टेप नंबर फोर, रिपीट द अबव स्टेप, ये रिपीट करना है आपको. Until कब तक, until we get all different state with more than one literal change. Okay, until you didn't get the more than one literal change, you have to repeat the step. Okay, so okay, note down one numerical based on the tabulation method. Identify the following function with the help of tabulation method.
is easy. Only you have to make groups help of tabulation method. Function is given to you, it is sigma m 0, 1, 3, 7, 8, 9, 11, 14, 15. Okay, this sigma m means, this means it is soap form, and mean terms, these are the mean terms. Okay, so step number one, first you have to make the group of the different number of ones in the mean term. Zero mean terms are 0, 1, 3, 7. These are the mean terms. So make a table. Step number one, group. We'll write here group mean terms, which mean term, then variable. Okay. Variable A, B, C, D, because it is up to 15, so with the help of four variable you can solve. So first group 0, mean term 0 hai yahan pe, 0. Okay, so 0, 0. Next इसमें आपको देखना है नंबर ऑफ वन, इसमें कितने नंबर ऑफ वन, जीरो, तो ये ग्रुप जीरो. नेक्स्ट देखने आपको मीन टर्म जिसमें नंबर ऑफ वन एक है, ठीक है, तो ये कौन से है, वन एक, तो वन में नंबर वन एक आएगा, एक वन आएगा वन के लिए, मीन टर्म वन के लिए. एंड अनदर इज एट, एट में भी आपका वन ही आएगा, वन टू फोर एट, ठीक है, इसमें भी आपका नंबर ऑफ वन वन ही है. ग्रुप टू में क्या है, जिसमें नंबर ऑफ ये वन कितने, टू हैं, तो ये आएगा आपका ग्रुप टू में. इसमें है आपका थ्री एंड नाइन. ओके, थ्री में कितने आएंगे, टू, टू. ओके, नाइन में कितने आएंगे, एट प्लस वन, नाइन. नेक्स्ट ग्रुप थ्री, इसमें आपके सेवन, इलेवन एंड फोर्टीन. सेवन में आपके थ्री वंस आएंगे. ओके, इलेवन में कितने आएंगे आपके, इसमें भी एट प्लस टू, टेन प्लस वन. 14 में 8 प्लस 4, 12 प्लस 2. ओके, नेक्स्ट बचा आपका, हाँ 15 इज देयर. ओके, 15. है आपका, सॉरी यहाँ पे आएगा ग्रुप, दिस इज योर ग्रुप फोर, यहाँ पे आएगा 15 और यहाँ पे आएगा 1 1 1. अच्छा, स्टेप टू में आपको क्या करना है, आपको बनाने हैं पेयर. क्या करना है स्टेप टू में, बनाने हैं आपको पेयर. कैसे बनाएंगे भी देख लेते हैं. स्टेप टू, इसमें भी आपको यहाँ पे ग्रुप को थोड़ा अलग कर देते हैं, ग्रुप वन, स्टेप वन टू को ग्रुप. इसमें फिर आपकी आएंगी मीन टर्म्स, ये पे मीन टर्म, मीन टर्म, और यहाँ पे बनाना है आपको पेयर बेसिकली, और यहाँ पर सेम वेरिएबल्स. ठीक है,
वेरिएबल्स हैं आपके ए बी सी डी। सेम बना लेते हैं यहाँ पर एक टेबल। अभी ग्रुपिंग कैसे करेंगे आप, इसको आप समझ लो। यहाँ पे आपको कंपेयर करना है ये जीरो को नेक्स्ट ग्रुप के साथ, वन और एट के साथ आपको कंपेयर करना है, जीरो को वन के साथ एंड जीरो को एट के साथ यू हैव टू कंपेयर। ओके, कंपैरिजन जब आप करेंगे कंपैरिजन में आपको क्या देखना है, जीरो में क्या है यहाँ पे जीरो जीरो, वन के साथ आप कंपेयर करेंगे तो आपको देखना है कितना लिटरल चेंज हुआ आपका। लिटरल चेंज अभी देख लेंगे, जैसे जीरो टू जीरो ठीक है, कोई लिटरल चेंज नहीं आपका, जीरो टू जीरो नो, जीरो टू वन, वन लिटरल चेंज जीरो टू वन। ठीक है, तो इसको ग्रुप जीरो किसके साथ हुआ ये वन, आपको देखना है सिर्फ वन लिटरल चेंज। ठीक है, अगर कहीं पे टू लिटरल चेंज हो रहा है तो वो आपका पेयर नहीं बनेगा। ठीक है, तो जीरो टू वन वाला आपका एक बन गया यहाँ पे, जीरो वन, वन लिटरल चेंज, तो ये आपका जीरो जीरो और ये जो डी था ये जीरो टू वन हुआ, तो इसको आप लिख देंगे यहाँ पे सिंपल डैश। ठीक है, नेक्स्ट आप देखेंगे जीरो का एट के साथ बन रहा है क्या, यहाँ पे मैच करिए जीरो का एट के साथ, जीरो टू वन हाँ लिटिल चेंज हुआ, वन लिटिल, जीरो टू जीरो नहीं, जीरो टू जीरो नहीं, हाँ यहाँ पे आपका जीरो टू वन जाने पे एक लिटिल चेंज आपका हो गया। ठीक है, तो एक आपका बना जीरो टू एट और एक बना जीरो टू वन। ठीक है, ओके, सो नेक्स्ट देखते हैं, सेम स्टेप यू हैव टू फॉलो अगेन, चेक हियर वन विद थ्री एंड वन विद नाइन। सो इसको करिए इससे चेक, जीरो टू जीरो, जीरो टू जीरो, जीरो टू वन, वन टू वन, ठीक है, जीरो टू वन यहाँ पे हुआ और बाकी ये हैं आपके। ओके, ये किस में बना आपका, 1.3 में, और 1 का 9 से चेक करिए, 1 का 9 से, ये 1 है ये 9 है आपका, इस चेक करिए, 1 टू 1 ठीक है, 0 टू 0 ओके, 0 टू 0 ठीक है, 0 टू 1 हाँ ये भी आपका हो गया 0 टू 1, तो ये है आपका 0, दिस इज 0 एंड दिस इज 1, तो ये भी बन गया आपका, ये बना 1 टू 9। नेक्स्ट चेक करना है आपको 8 टू 3 एंड 8 टू 9। ओके, 8 टू 3 मीन्स 1 टू 0 चेंज है, 1 लिटिल चेंज, 0 टू 0 नहीं, इसमें तो मोर देन 1 लिटिल चेंज, 0 टू 1, 0 टू 1 नहीं बना, 8 टू 3 वाला नहीं बना, 8 टू 9 वाला चेक करिए, 1 टू 1 ओके, 0 टू 0, 0 टू 0 हाँ, 0 टू 1 ये बन गया आपका 0 टू 1, तो ये आपका 1 0 0, ये किस में बना, 8 टू 9 वाले में। तो होप आपको ये समझ आया होगा, ऐसे ही आपको चेक करना है 3 टू 7, 3 टू 11, 3 टू 14, नेक्स्ट 9 टू 7, 9 टू 11, 9 टू 14, ये सब आप चेक करेंगे। और फाइनली मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, बिकॉज स्टेप्स सेम है, एक बनेगा आपका 3 टू 7, फिर बनेगा 3 टू 11, फिर बनेगा आपका 9 टू 11। ठीक है, हाँ इसमें आपको वन मोर थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड, जब आप ये पेयर बनाएंगे तो आप देख लेंगे कि किसका नहीं बना, कौन यहाँ पे मिन टर्म आपकी छूट गई जिसका नहीं बना,
जिसका नहीं बनेगा उसको आप यहाँ पे टिक मार्क कर देंगे। टिक मार्क करने से आपको याद रहेगा कि आपको उस टर्म को छोड़ना नहीं है, यू हैव टू कंसीडर एट द लास्ट। ओके, लास्ट में आपको उसको जब आप फाइनल एक्सप्रेशन लिखेंगे तो वहाँ पे आपको कंसीडर करना है उसको। सो ग्रुप वन ग्रुप टू में आपका बन गया, यहाँ पे क्या बनना है आपका 0-1-1, 1-1 मीन्स टू ग्रुप है, इसलिए टू ग्रुप में रखा। नंबर ऑफ वंस 2 है, यहाँ पे नंबर ऑफ वंस 1 है तो ग्रुप 1 में है। 3-11 वाला बना आपका, ये है डैश 0-1-1। 9-11 वाला बना, ये है आपका 1-0-1। ओके, सिमिलरली ग्रुप 3 में भी आपका बनेगा, ये स्पेस कम इधर मैं लिख देता हूँ, ग्रुप 3 में आपका बनेगा 7-15 and 11-15, स्पेस कम इधर थोड़ा, 11-15 and 14-15 लिख देता हूँ थोड़ा सा। दिस इज 1-1-1 एंड 14-15 वाला बनेगा, ये है आपका 1-1-1-, ठीक है, होप ये आ गया आपका। तो ये स्टेप टू आपका कंप्लीट हो गया, स्टेप वन आपका कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट मूव टूवर्ड्स द नेक्स्ट स्टेप। अभी आपको क्या करना है, जो आपने स्टेप टू में किया वही स्टेप आपको थ्री में करना है। स्टेप थ्री में कैसे करेंगे आप, ऐसे एक बनाएंगे पेयर, अभी मैं नेक्स्ट पेज भी बनाऊंगा, और आप कंपेयर करेंगे इस ग्रुप को 0-1 को 1-3 के साथ। ओके, एंड 0-1 को आप कंपेयर करेंगे 1-9 के साथ, सिमिलरली आप कंपेयर करेंगे 8-9 के साथ, और ऑब्जर्व करेंगे वन लिटरल चेंज ओनली। ठीक है, जैसे मैं अभी यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, 0-1 को 1-3 के साथ कंपेयर करिएगा, डैश डैश से 1 हो गया वन लिटरल चेंज, 0-2 नहीं, नहीं ग्रुप नहीं बना, ठीक है, बिकॉज टू लिटरल चेंजेस आर देयर, डैश टू 1 और 0-2। हाँ, 0-1 का बनाइए 1-9 के साथ, 0-0-0-0-1, इसका भी नहीं बना। 0-1 का बनाइए 8-9 के साथ, 0-1 वन लिटरल चेंज, ओके, 0-0-0-0-0-0, हाँ ये बन गया आपका 0-1 and 8-9। तो नेक्स्ट फेज पे बनाते हैं टेबल, नहीं स्टेप नंबर 3 लिख देते हैं, दिस इज स्टेप 3, सेम प्रोसीजर, ग्रुप एंड मीन टर्म्स, बेसिकली ये बनेगा आपका क्वाड, क्योंकि इसमें आप फोर मीन टर्म्स को ले रहे हो क्वाड, और यहाँ पे आप क्या जाएंगे वेरिएबल, एक पेज पे एक ही बनाते हैं, ए बी सी डी। ओके, सो ग्रुप 0, ठीक है, ग्रुप 0 इसमें क्या बना आपका 0-1 बना था 8-9 के साथ, तो जैसे ही जहाँ पे लिटरल चेंज आया उसको मैंने डैश लिखा 0-0-, सिमिलरली एक और आपका बन जाएगा 0-8 का बन जाएगा आपका 1-9 के साथ, देख लेते हैं 0-8 का बन जाएगा 1-9 के साथ, ये डैश डैश 0-0-0 और ये 0-2 आपका हो गया 1, तो हाँ ये बन गया आपका, ठीक है, ये बन गया आपका 0-0। नेक्स्ट देख लेते हैं ग्रुप
वन में, ग्रुप वन में बनेगा आपका 1 3 का बन जाएगा 9 11 के साथ, और एक और बन जाएगा आपका 1 9 का बन जाएगा 3 11 के साथ। ठीक है, तो ये बनेगा आपका आप देख लेना अपने आप से करके एक बार, तो आपको क्लियर हो जाएगा। और आपने देखा होगा यहाँ पे आपका कुछ टर्म छूटा नहीं है, ये जितने भी मीन टर्म्स थी आपकी यहाँ पे कवर हो गई स्टेप टू में, 14 15 आल्सो कवर्ड। ये हमें वी हैव टू टेक केयर इन ईच स्टेप दैट वी शुड वी डू नॉट हैव टू लीव एनी मीन टर्म। ओके, अगर कोई छुटती है तो उसको आप क्या कर लेंगे, टिक कर लेंगे, उसको आप लास्ट में कंसिडर करेंगे। ठीक है, ग्रुप टू में क्या है आपका, इसमें आपका बनेगा 3 7। सेम प्रोसीजर है जो आपने स्टेप टू में किया वही स्टेप थ्री में करना है, 7 15 के साथ बन जाएगा। हाँ, अभी आप यहाँ पे ऑब्जर्व करना थोड़ा, ये आपका फाइनल हो गया स्टेप थ्री। इसमें आपकी कोई मीन टर्म छूटी क्या, इसमें आपका 14 इंक्लूडेड नहीं है, 14 तो आपकी 14 जो है ये वाली टर्म आपकी 14 इसमें है ना, 14 15। हाँ, ये वाली टर्म आपकी दिस वन ये आपकी बच गई जो स्टेप थ्री में यूज नहीं हुई, तो आपको इसको रखना है अपने माइंड में कि ये बची हुई एक टर्म है, इसको आगे कंसिडर करेंगे। तो इसका अगर लिखेंगे आप यहाँ पे लिटरल्स लिखेंगे तो ए बार बी बार सॉरी ए बी सी, ठीक है, क्योंकि ये है 1 1 1 1 डैश मीन्स ए बी सी। ओके, वो देख लेंगे अभी कैसे लिखेंगे। अभी देखिए आप स्टेप थ्री के बाद आपका कोई आ रहा है क्या कंपेयर करने के बाद लिटरल चेंजेस। नेक्स्ट करेंगे आप स्टेप नंबर 4, इस ग्रुप का इसके साथ करेंगे, कंपेयर करके देखेंगे तो 0 नहीं more than 1, जहाँ पे भी मोर देन 1 होगा उसको छोड़ देंगे, तो इसके बाद आपका आगे नहीं बनेगा। तो अब फाइनल स्टेप की तरफ मूव करते हैं। बिफोर मूविंग टुवर्ड्स फाइनल स्टेप, इसके लिए लिख देते हैं यहाँ पर क्या है ये एक्सप्रेशन ग्रुप 0 के लिए, बी बार सी बार, बिकॉज 0 0 बी बार सी बार। हियर ग्रुप 1 के लिए क्या लिखेंगे, बी बार डी, बी बार फॉर दिस ग्रुप, ग्रुप नंबर 2 दिस इज सी डी, दिस इज सी डी। ओके, और आपका एक बचा हुआ ग्रुप है उसको भी यहीं पे लिख देते हैं तो अच्छा रहेगा, 14 15 ये है आपका बचा हुआ, इसको भी लिख देते हैं 14 15 एंड दिस इज 1 1 1 डैश। तो इसको क्या लिखेंगे आप, ए बी सी। ओके, इसको छोड़ना नहीं है। नेक्स्ट मूव टुवर्ड्स द फाइनल स्टेप, इसमें आपको बनाना है एक छोटा सा टेबल इस तरीके से, यहाँ पर आपको लिखने हैं आपके जो भी एक्सप्रेशन आपने लिखे, और यहाँ पे आपकी मीन टर्म्स 0 1 3 7 8 9 11 14 13 नहीं है ना 14 एंड 15। ओके, सो यहाँ पे आप लिख देते हैं एक्सप्रेशन बी बार सी बार, नीचे लिख देते हैं यहाँ पर बी बार डी, और नीचे लिख देते हैं सी डी। ओके, और जो एक लास्ट बचा हुआ है उसको भी लिख देंगे यहाँ पर सबसे बॉटम में, दैट इज ए बी सी। ओके, अभी क्या देखना है इसमें, इधर क्या फिल करेंगे, इसमें देखेंगे
कि जो बी बार सी बार है इसमें आपकी कौन कौन से मीन टर्म इंक्लूडेड है, 0, 1, 8, 9, ओके 0, 1, 8, 9, तो वहीं पे आप कर देंगे 0, 1, 8, 9, वहीं पे आप लगा देंगे ऐसे क्रॉस। बी बार डी बार पे भी देख लेते हैं क्या है आपका, 1, 3, 9, 11, 1, 3, 9, 11, इसको थोड़ा सा ऐसे कर लो ताकि ये क्लियर आपको यहाँ पे नजर आए। ओके नेक्स्ट सेम आपको लिखना है यहाँ पर, नाउ इट इज क्रिस्टल क्लियर। सी डी के लिए क्या है मीन टर्म्स वो लिख लेते हैं यहाँ पर। सी डी के लिए 3, 7, 11, 15, 3, 7, 11, 15, सो 3, 7, 11, 15। एबीसी के लिए भी लिख लेते हैं क्या है आपके मेन टर्म्स, एबीसी के लिए भी लिख देते हैं 14 and 15, 14 and 15। अभी रो में आपको चेक करना है, अभी आप देखेंगे कॉलम को और जिस भी कॉलम में आपका सिंगल क्रॉस है उसको आप क्या कर देंगे, सर्कल कर देंगे। सिंगल क्रॉस वाले को आप, जिस भी कॉलम में आपका सिंगल क्रॉस है इसको आप कर देंगे, इसमें डबल है नहीं होगा, इसमें भी आपका सिंगल है कर दो, सिंगल है ओके, डबल नहीं होगा, डबल सिंगल। तो ये जो भी सिंगल वाले हैं अब आप इसके करस्पॉन्डिंग लिख देंगे एक्सप्रेशन, तो फाइनली आपको क्या मिलेगा, फाइनल एक्सप्रेशन इनके करस्पॉन्डिंग क्या है आपका, बी बार सी बार प्लस सी डी, करस्पॉन्डिंग क्या है सी डी। एंड प्लस इस सर्कल के करस्पॉन्डिंग क्या है, ए बी सी। ये जो आपका बी बार डी था दिस वाज रिडंडेंट क्योंकि इसमें कोई सर्कल ही नहीं है, एंड सो दिस टर्म वाज रिडंडेंट, इसका यूज नहीं है, इसको लिखो मत लिखो, रिडंडेंट। ओके तो फाइनल आपका आंसर क्या है टैबुलेशन से, ओके इसको अभी क्या करते हैं वेरीफाई कर लेते हैं फोर वेरिएबल के मैप के साथ वेदर इट इज राइट और रॉन्ग। ओके सो वेरीफाई भी कर लेते हैं यहाँ पे, इसको वेरीफाई के मैप बना लेते हैं फोर वेरिएबल के मैप भी, इससे थोड़ा आपको क्लियर हो जाएगा। ओके सो ए बी सी डी, ए बार बी बार, ए बार बी, ए बी एंड ए बी बार, नंबरिंग लिख देते हैं यहाँ पर बेसिकली, दिस इज सी बार डी बार, सी बार डी, सी डी एंड सी डी बार, नंबरिंग 0, 1, 3, 2, 4, 0, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 and 15. सो कहाँ पे आपके मीन टर्म्स पे वन है? जीरो पे आपका वन है, यहाँ पे वन है आपका, और 1, 3, 7, 8, 9, 11, 14, 15. ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये क्या बन रहा है आपका। सबसे पहले आपको ओक्टा के लिए सर्च करना है, अगर ओक्टा नहीं मिला तो आप क्वाड बना लेंगे, और अगर आपको क्वाड भी नहीं मिला तो आप पेयर बना लेंगे। ठीक है, लेकिन ये आपका एक क्वाड यहाँ पे बन चुका है, तो इस क्वाड के लिए एक्सप्रेशन क्या लिखेंगे आप? सी डी, दिस वन। एक्सप्रेशन कैसे लिखते हैं, मैं यहाँ पे एक बेसिक फॉर्मूला जनरल लिख देता हूँ। इफ नंबर ऑफ वेरिएबल इक्वल टू एन, तो जो एक्सप्रेशन आएगा पेयर के लिए अगर आप लिखेंगे तो ये आएगा n माइनस वन, क्वाड के लिए आएगा ये n-2, और ऑक्टा के लिए आएगा n-3। ठीक है, तो यहाँ पे n इक्वल टू 4 है, तो कितने आएंगे यहाँ पे लिटरल्स? क्वाड के लिए 4-2, 2, तो इसलिए 2 मीन्स सी डी लिखा। क्वाड और आप चेक कर लो, यहाँ पे आपका ये एक पेयर बन रहा है, बेसिकली यहाँ पे आपका एक बन रहा है पेयर, तो पेयर के लिए कितना आएगा n-1, 3, तो इसके लिए 3 मतलब मीन्स ये आ रहा है एक तो ए बी वाले में, ए बी, और ऊपर से क्या कॉमन है आपका सी, तो ये हो गया आपका ए बी सी। नेक्स्ट आप देख लो यहाँ पे क्या बनेगा आपके, ये वन आपके रिमेनिंग है, तो ये भी आपका बन जाएगा क्वाड। कैसे बनेगा ये? ऐसे बनेगा, ठीक है, ये बन गया आपका क्वाड। इसके लिए एक्सप्रेशन लिखेंगे तो क्या आएगा, इन दोनों से कॉमन, तो कॉमन है बी बार, और इन दोनों से कॉमन, तो कॉमन है आपका सी बार। तो फाइनली आप देख लो क्या बना आपका, फाइनली बना आपका बी बार सी बार प्लस सी डी प्लस ए बी सी। You are getting this simplification with the help of K-map and with the help of tabulation method. What did you get? Check B bar C plus CD plus ABC. B bar C plus CD plus ABC. Hope you are getting the same. So thank you guys. Thank you for watching, and I hope please subscribe this channel. Okay. Okay, thank you, friends.